कि लिखकर कुछ अल्फाज वो तारों की महफिल में शरीक हो गए। लिखकर कुछ अल्फाज वो तारों की महफिल में शरीक हो गए। मैंने लिखा मेरे यार का नाम और मैं पूरी किताब के शरीफ हो गए। और सब लोग मोहब्बत पर बोल रहे हैं, माँ पापा पर बोल रहे हैं, और मैंने एक लिखा है भाई के लिए। मेरा भाई आया हुआ है, प्लीज़ जोरदार तालियां हो जाए उसके लिए। और बस 2 लाइन है, सुनिएगा कि मेरी हर मुश्किल के सामने आ जाते हो मेरे डर की ताबीज़ बनकर। मेरी हर मुश्किल के सामने आ जाते हो मेरे डर की ताबीज़ बनकर, और खुदा ने क्या खूब रहमत बख्शी है आप जैसा भाई देकर। थैंक यू। और एक मैंने छोटी सी गज़ल स्टार्ट करी है, पहली बार गज़ल लिखा है, और उस गज़ल का नाम है आस। तो सुनिएगा कि एक आस अभी बाकी है, लगता है कुछ सांस अभी बाकी है। एक आस अभी बाकी है, लगता है कुछ सांस अभी बाकी है, और वो कहीं और से अपनी मोहब्बत मुकम्मल कर रहा होगा। वो कहीं और से अपनी मोहब्बत मुकम्मल कर रहा होगा, लगता है उसकी पूरी होनी कोई मुराद अभी बाकी है। और वो हर लम्हा अपने दिल में कैद करता है। हर रोज़ वो एक लम्हा अपने दिल में कैद करता है। मेरे लिए चलती धड़कन में उसका साज अभी बाकी है। नहीं होता है वो उदास कभी अभी मेरे दूर होने से। नहीं होता है वो उदास अभी कभी मेरे दूर होने से। मेरा उससे मिलना, उसकी कबूल होनी दुआ भी ये बाकी है। और लगता है किस्सा अब ख़त्म होने लगा। लगता है किस्सा अब ख़त्म होने लगा, और वो मेरे मोती किसी और की माला में पिरोने लगा। वक्त भी तमाशा देख रहा था। वक्त भी तमाशा देख रहा था कि छपा उस तारीख का अखबार भी अब रद्दी होने लगा। लगता है थोड़ी यूं मजबूरी होने लगी। लगता है थोड़ी यूं मजबूरी होने लगी। अब तो मेरी मोहब्बत भी अधूरी होने लगी। खफा होकर मुझसे यूं मुंह मोड़ लिया है। खफा होकर मुझसे यूं मुंह मोड़ लिया है। लगता है तेरे मेरे बीच अब दूरी होने लगी। और एक और है, तेरे हर वादे को मैंने अपना समझकर पूरा कर दिया। तेरे हर वादे को मैंने अपना समझकर पूरा कर दिया। नहीं मिला कुछ भी फिर भी साझा कर दिया। नहीं मिला कुछ भी फिर भी साझा कर दिया। तुझे क्या पता घर वालों के सामने मैंने तेरी झूठी मोहब्बत का सच्चा वादा कर दिया। और लगता है कि कोई नया आ गया है। लगता है कोई नया आ गया है, उसे फिर से मोहब्बत सिखा गया है। मुझे खबर ना थी इस बात की, लेकिन रखा मेरी किताब में उसका फूल, मुरझाकर मुझे उसकी बेवफाई बता गया है। तेरे जाने का गम नहीं है, हम तो तेरी यादों से मोहब्बत करते हैं। तेरे जाने का गम नहीं है, हम तो तेरी यादों से मोहब्बत करते हैं। वो कहता था तुम रोती हुई बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हो। उसे क्या पता हम रात भर तकिया भिगोया करते हैं। और एक लास्ट शायरी बोलना चाहूँगी कि वो कहता है कि तुम्हारे हाथों में घड़ी बहुत जचती है। वो कहता है तुम्हारे हाथों में घड़ी बहुत जचती है, और जब तुम बिंदी लगाती हो तो आप और भी खूबसूरत सी लगती हो। और किस अप्सरा से तुलना करूं मैं उसकी। किस अप्सरा से तुलना करूं मैं उसकी, वो तो बिना श्रृंगार के ही दुल्हन सी लगती है। और एक लड़कों पर लिखी है कि हर लड़का बेवफा नहीं होता। कि एक हर लड़का बेवफा नहीं होता। नाराज वो भी होता है लेकिन खफा नहीं होता। और कुछ लम्हे ही मुकम्मल हुए थे मेरे उसके साथ। कुछ लम्हे ही मुकम्मल हुए थे मेरे उसके साथ। काश खुदा ने उसे मेरी किस्मत में ही ना लिखा होता। और एक लास्ट है कि आंसू दिखाऊं किसी को कौन समझेगा। क्या आंसू दिखाऊं किसी को कौन समझेगा। क्या बातें बताऊं किसी को कौन सुनेगा। हर तरफ बस फरेब सा है जनाब, कुछ नहीं बदलेगा और कुछ नहीं बदलेगा। पिता का प्यार कि उस नन्ही सी परी को ढेर सारा प्यार देता है। ऐसा लगता है हर पिता अपनी बेटी को सारा संसार दे देता है। और कदम डगमगाते देख उसके हाथों को वो थाम लेता है। कहीं मैं गिर ना जाऊं मुझे वो चलना सिखा देता है। और सुबह काम पर जाते समय मेरी ख्वाहिशों को पहचान लेता है। शाम को घर आकर मेरा मन खुशियों से भर देता है। सबसे खूबसूरत होता है
एक बेटी के लिए उसके पिता का एहसास। सबसे खूबसूरत होता है एक बेटी के लिए उसके पिता का एहसास इससे ज़्यादा नहीं होता है उसके लिए कोई भी रिश्ता खास, और अपने हर शौक़ को मार कर मेरी हर तमन्नाओं को पूरा कर देता है, कि अपने हर शौक़ को मार कर मेरी हर तमन्नाओं को पूरा कर देता है। दुख चाहे जितना भी हो मुझे पता ना चल जाए, वो इसलिए मुस्कुरा भी देता है, वो इसलिए मुस्कुरा भी देता है। और एक लास्ट लाइन अगर अच्छी लगे तो आपकी दाद मुझसे ज़रूर पहुँचे, कि अपने घर के आंगन में पाल कर, अपने घर के आंगन में पाल कर मेरे बचपन को अपने प्यार से सींचता है। और बस मेरा प्रश्न इतना है कि इतना करने के बाद भी हर पिता अपनी फूल जैसी बेटी को एक दिन विदा क्यों कर देता है। थैंक यू।